भारतवर्ष की पुण्य धरा पर लिखी गई जो कहानी है, त्याग, प्रेम और महायुद्ध की अमर अमिट निशानी है। कुरुक्षेत्र की लाल माटी आज भी रो रो गाती है। सुनो सुनाए वो गाथा जो महाभारत कहलाती है। राजा शांतनु का मन मोहा, गंगा की निर्मल धारा ने 7 पुत्र बलिदान के, उस्मा की ममता न्यारी ने। 8वें थे देवव्रत जो भीष्म पितामह कहलाए, पिता सुख के खातिर जिन्होंने भीषण कसमें है खाई। ना विवाह करूंगा मैं, ना मुकुट कभी पहनूंगा, हस्तिनापुर के सिंहासन का रक्षक बनकर रहूंगा। ये प्रतिज्ञा अटल रही पर किस्मत ने पलटा खाया, सत्यवती के वंश से ही कुल का दीपक जल पाया। के 2 सुत थे, एक धृतराष्ट्र नेत्रहीन, पांडु को मिला राजपाट पर वो भी हुए विधि के अधीन। वन में पांडु सिधार गए, 5 पुत्रों को छोड़ गए, युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, नकुल, सहदेव हस्तिनापुर को मुड़ गए। पर धृतराष्ट्र के 100 बेटे जिन्हें कौरव सब कहते थे, दुर्योधन और मामा शकुनी ईर्ष्या की आग में रहते थे। भीम को विष दिया, कभी कभी लाक्षागृह में आग लगाई, पर हर कृपा से 5 भाई हर संकट से बचकर आए। शकुनी के पास एक खनक रहे थे, मन में कपट महान था, भाइयों के बीच जो बोया वो नफरत का ज्ञान था। पांचाल देश में शर्त लगी थी मछली की आंख को भेदना। अर्जुन ने जब बाण चलाया मिट गई सबकी वेदना। द्रौपदी संग ब्याह रचाया पर मां की आज्ञा मान ली, 5 की वो बनी संगनी, विधि की लीला ठान ली। इंद्रप्रस्थ का निर्माण किया, मायावी महल बनाया था, दुर्योधन का जल में गिरना द्रौपदी ने हंसी उड़ाया था। अंधे का पुत्र अंधा कहकर एक चिंगारी भड़का दी, यही हंसी तो महायुद्ध की सबसे बड़ी वजह बनी। युद्ध सभा का खेल सजा, शकुनी ने चाल चली ऐसी, धर्मराज युधिष्ठिर हारे, बुद्धि भ्रष्ट हुई कैसी। राज गया भाई भी हारे, दाम पे लगी अब नारी थी, बड़ी सभा में द्रौपदी की अब लाज उतरने वाली थी। दुशासन ने खींचा चीर, हे कृष्ण पुकार लगाई थी, द्वारकाधीश ने चीर बढ़ाकर सखी की लाज बचाई थी। सब मौन थी, भीष्म मौन थे, कैसा यह न्याय था, स्त्री का अपमान ही तो विनाश का अध्याय था। सब मौन थी, भीष्म मौन थे, कैसा यह न्याय था, स्त्री का अपमान ही तो विनाश का अध्याय था। वनवास और शांति फिर कृष्ण के प्रश्न के प्रवेश पर दिव्य संगीत संगीत पर दिव्य संगीत संगीत। 12 बरस वनवास काटा, 1 बरस अज्ञात में, विराट नगर में भेष बदल कर रहे वो आधी रात में। समय हुआ पूरा जब उनका अपना हक जो मांगा, अहंकार में डूबा दुर्योधन मर्यादा को लांगा। शांति दूत बन करके केशव हस्तिनापुर में आए थे, केवल 5 गाम दे 2 संदेश प्रेम का लाए थे। पर दुर्योधन गर्ज उठा, सुई की नोक न दूंगा, बिना युद्ध के पांडवों को मैं कुछ भी नहीं दूंगा। उसने कृष्ण को बांधना चाहा, कैसा अज्ञानी था, विश्व रूप देखा कान्हा का जो जग का स्वामी था। उपदेश तनम शेट का हर हूं बदान से नराबन है ग्लास अपना हाथ हो कियो फैक्ट। कुरुक्षेत्र के मैदान में जब सेना सम्मुख आई, अपनों को ही देख सामने अर्जुन की आंख भर आई। हाथ से गांडी वो छूट गया, केशव मैं कैसे बाण चलाऊं, पितामह गुरुवर को मार कर कैसे मैं राज पाऊं। तब पार्थ को राह दिखाने मुरलीधर ने ज्ञान दिया, श्रीमद् भगवद गीता का अमर वो व्याख्यान दिया। हे पार्थ न कोई मरता है न कोई मार पाता है, आत्मा अजर अमर है बस शरीर बदलता जाता है। कर्म करो फल की चिंता मत, धर्म युद्ध ये भारी है, अधर्म का नाश करना ही अब जिम्मेदारी है। महायुद्ध ध्वनि का संहार, महायुद्ध ध्वनि का संहार, महायुद्ध ध्वनि का संहार, महायुद्ध के 2 संहार। हर हर महादेव के नारों से धरती अंबर कांप उठा, बाणों की वर्षा ऐसी हुई सूरज का भी दम घुड़ गया। 10वें दिन भीष्म पितामह शरशैया पर सोए थे, इच्छा मृत्यु का वरदान लिए आंसू खून के रोए थे। चक्रव्यूह की रचना हुई, अभिमन्यु फंसा अकेला था, 7 महारथी टूट पड़े, यह कैसा खूनी खेल था। वीर गति को प्राप्त हुआ वो अर्जुन का लाल दुलारा, जिसके वध ने बदल दिया था युद्ध का रूप ही सारा। दानवीर कर्ण कपैया जब धरती ने जकड़ा था, निहत्थे पर अर्जुन ने तब बाण प्राण लेवा पकड़ा था। गुरु द्रोण भी चले गए अश्वत्थामा के नाम से, पाप पुण्य सब मिल गए थे इस युद्ध के अंजाम से। महायुद्ध भरदार संहार, महायुद्ध भरदार संहार, महायुद्ध भरदार संहार, महायुद्ध भरदार संहार। दुर्योधन वध और श्राप, दुर्योधन वध और श्राप।
अंत में गदा युद्ध हुआ भीम और दुर्योधन का। जंग तोड़ी दुर्योधन की परंपरा किया उस रण का। जीत गए पांडव रणभूमि पर सब कुछ अपना हार के। रो रही थी गांधारी शव पुत्र दे हार के। जा कृष्ण तेरा वंश भी आपस में लड़कर नाशेगा। जैसे मेरे 100 पुत्र मरे तू भी वन में प्राण त्यागेगा। मुस्कुरा कर श्राप लिया माथे पे प्रभु ने धर लिया। युग का अंत करने खातिर विष का प्याला भर लिया। उपसंहार स्वर्गारोहण शारदानुहर पर कीमत बड़ी चुकाई थी। हिमालय की चोटी पर फिर पांडवों ने चढ़ाई की। एक एक कर गिरे सभी बस युधिष्ठिर ऊपर जा पाए। सदैव स्वर्ग जाने का गौरव के धर्मराज ही पाए। यदा यदा ही धर्मस्य यही सार है जीवन का। कर्म ही पूजा जानो सत्य की राह कठिन है पर सत्य को ईश्वर मानो। महाभारत।